ये जो लाइट कलर के बच्चे होते हैं ना, वो भी वक्त के साथ साथ ना डार्क हो जाते हैं। यहाँ तो खाना खा रहे हैं। अब साथ वाले जो केज है ना, उसके अंदर हम खाना डालते हैं और उन्हें पानी भी पिलाते हैं और उन्हें खाना भी खिलाते हैं। तो चलें अब साथ वाले केज में चलते हैं। ये देखिए जी, रात के टाइम यहाँ पे काम चल रहा है हमारा। यहाँ पे केज जो है ना बड़ा सारा तैयार हो रहा है। तो इस केज की यहाँ पे देखें, वो वाली दीवार जो है ना, वहाँ पे थोड़ा सा रहता था काम, वो हो रहा है रात के टाइम। तो यहाँ पे फ्रेम लगाएंगे फ्रंट पे और बहुत ही प्यारा सा यहाँ केज बन जाएगा। इस केज में मैंने ORS वाला पानी तो रख दिया था, अब इन्हें खाना डालूँगा।